ये Hyundai का i20 गाड़ी है। खिर करके एक तरह का नॉइस आता है जो काफी इरिटेट होता है। एक बार टर्न मारो जरा, देख सकते हो कैसा आवाज आ रहा है ये आप देख सकते हो। स्टीयरिंग छोड़ो अभी देख सकते हो इसमें कोई नॉइस नहीं है। जैसा स्टीयरिंग में ये करूंगा देखो आवाज आ रहा है, ये देख सकते हो, ये खिर आवाज आ रहा है। मारो, देख सकते हो कैसा आवाज आ रहा है ये जो निकाल लो बाहर। ये जितना स्पीड घूमेगा उतना आवाज करता है। तो जैसा टर्न, जैसा हम लोग इसको स्पीड मारते हैं ना, स्लो मारेंगे तो स्लो आवाज आएगा, जैसा टर्न का स्पीड बढ़ाएंगे फटाफट करेंगे वैसे आवाज इसका बढ़ के आएगा। काफी ज्यादा इरिटेट आवाज है। तो ये इस मोटर का होता है। तो ये मोटर को भी हम चेंज करेंगे।